स्वागत है दोस्तों आप सभी को टेकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फिर किसी भी रेडमी के फ़ोन पर आप इनकमिंग कॉल साउंड प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा जिससे कि आपका प्रॉब्लम यहाँ पे ज़रूर फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ में दोस्तों कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम सामने आया कि हमारा जो इनकमिंग कॉल यहाँ पे आते हैं, ठीक है, उस समय दोस्तों यहाँ पे साउंड हमें सुनाई नहीं देता है। तो यहाँ में दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको क्यों आता है और आप इसको कैसे करके फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पे मैं आपको सेटिंग करके बताने वाला हूँ। ठीक है, सेटिंग और सॉल्यूशन दोनों ही मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ में दोस्तों यदि आप जानना चाहते हैं इसको कैसे फिक्स किया जा सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक यहाँ पे देख लेना है। ठीक है, तो यहाँ में दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पे लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो दोस्तों, यदि आपका यहाँ पे इनकमिंग कॉल साउंड का प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों आप सबसे पहले चेक कीजिए आपका स्पीकर किस हालत में। ठीक है दोस्तों, यदि आपका स्पीकर पे प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पे बिल्कुल भी साउंड सुनाई नहीं देगा। यदि आप यहाँ पे म्यूज़िक प्ले करते हैं तो म्यूज़िक प्ले हो जाता है तो फिर दोस्तों ठीक है आपका स्पीकर उसमें काम कर रहा है। लेकिन दोस्तों यदि आप म्यूज़िक प्ले करते हैं वो भी प्ले नहीं हो पाते, आपको साउंड सुनाई नहीं देता है, तो फिर दोस्तों आपका स्पीकर ख़राब है, आप जाके स्पीकर को ही बदल लीजिए। ठीक है, तो आपका स्पीकर का प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि आपका स्पीकर ठीक है फिर भी आपको प्रॉब्लम आते हैं तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, आप सबसे पहले फ़ोन को रिस्टार्ट कीजिए। फ़ोन रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप जाइए सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है नीचे में आके साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों क्लिक करना है। उसके बाद आपको सबसे पहले जाके अपना साइलेंट एंड DND मोड को यहाँ पे ऑफ कर देना। ठीक है, तो यहाँ में दोस्तों कभी कभी क्या हो जाता है, हम बाय मिस्टेकली DND मोड कर देते हैं अपने फ़ोन को, तो उसी वक्त दोस्तों हमें साउंड का प्रॉब्लम आ जाते हैं। ठीक है, हमें बहुत साउंड का प्रॉब्लम यहाँ पे आता है जब हम अपने फ़ोन को DND मोड पे लगा देते हैं। तो यहाँ में दोस्तों कोई भी इनकमिंग कॉल वगैरह यहाँ पे आते हैं, मैसेज भी आते हैं, तो भी दोस्तों आपको सुनाई भी नहीं देता है। ठीक है, यहाँ पे वाइब्रेट भी पूरा के पूरा ऑफ हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आप यदि दोस्तों यहाँ पे DND मोड लगा हुआ है आपको रेगुलर कर देना है। ठीक है, रेगुलर कर देना है। रेगुलर करते ही दोस्तों आपका प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों रेगुलर मोड में आपका रिंग जरूर बजने वाला है। ठीक है, और यहाँ में दोस्तों आप साइलेंट मोड भी चेक कर लीजिएगा, यदि साइलेंट मोड में है तो भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम आएगा, लेकिन आप रेगुलर मोड में कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दोस्तों मैं आपको सेटिंग और बताऊंगा। आपको यहाँ पे जो है अपना रिंग वॉल्यूम को भी हाई कर देना है। ठीक है, आप फुली हाई में सेट कीजिए, इसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे जो है, नीचे आपको यहाँ पे फ़ोन रिंगटोन हाई वॉल्यूम वाला रिंगटोन चूज़ करना है। यदि आप लो वॉल्यूम वाला रिंगटोन सेट करते हैं तो आपको सुनाई नहीं देगा। ठीक है, आप यहाँ पे दोस्तों हाई वॉल्यूम वाला रिंगटोन सेट कीजिए, आपको अच्छे से सुनाई देगा। और आपका दोस्तों यहाँ पे रिंग का वॉल्यूम जो है मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया था, ये आपका रिंग वॉल्यूम है, तो आप इसको इंक्रीज़ करके रखिए। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको साउंड का प्रॉब्लम कभी नहीं आएगा। उसके बाद दोस्तों आप नीचे में जाके वाइब्रेट वगैरह यहाँ पे दोस्तों इनेबल कर दीजिएगा, उसके बाद आपका प्रॉब्लम यहीं पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे दोस्तों इन्हीं सेटिंग को कर लीजिए, उसके बाद जाके आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। यदि फिक्स नहीं होता है तो फिर दोस्तों आप अपने एबाउट फ़ोन पे जाइए, सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए, आपका प्रॉब्लम उसी पर फिक्स हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कभी कभी अपडेट आते हैं, हम अपडेट नहीं करते, तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि हमारा जो फ़ोन वर्जन होते है वो पुराना हो जाता है। ठीक है, तो उसी वजह से यहाँ पे कुछ फीचर्स वगैरह काम करना बंद कर देते हैं। तो आप ये कर लीजिएगा, उसके बाद प्रॉब्लम यहाँ पे डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो मुझे मेरे दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।